चलो मैं शुरू करूं कैसा लगा पाकिस्तान बहुत बहुत अच्छे लोग हैं बहुत अच्छी जगह है बहुत मुबारक जगह है और मैं दिल से दुआ करता हूं कि अल्लाह पाक हिफाजत करे और इन फरमाए। बहुत अच्छे लोग दीनदार लोग जज्बती लोग बहुत कर्म वाले लोग तो पहली दफ़ा है सही लेकिन मैं सिर्फ एक इंसानी अतबार से जब हमने देखा कि क्या हुआ है पाकिस्तान में तो मैंने कहा कि नहीं हमको कुछ करना पड़ा ये ये उम्मत के लोग हैं ये हमारे लोग हैं सब हम भाई भाई हैं इख्तिलाफ आपस में हो सकता है लेकिन इसमें कोई है ये नहीं है असल ये हम उम्मत मुहम्मदिया है जैसे मैंने कहा तो फ्लड फ्लड रिलीफ की बात कर रहे हैं जी फ्लड रिलीफ ये फ्लड जो है वो देखकर मैं रोने लगा कोई नहीं देख सकता है फिर मैंने कहा मुझे देखना नहीं मुझे कुछ का कुछ करना है देखना नहीं वहाँ पहुँचना है तो हमारे मैं कई साल से अब्दुल्ला एड के साथ में एम्बेसडर हूँ यानी गुडविल एम्बेसडर और ये बेदारी पैदा करने के लिए लोग और मैं ट्रस्ट भी करता हूँ ये काम अच्छे तरीके से अच्छी तरीके से कर रहे हैं और मैं जाता भी मैं जाता हूँ उनके साथ तो मैंने कहा चलो हम पाकिस्तान तो शुरू तो काम कर दिया दूसरे दिन सैलाब हुआ ना दूसरे दिन से हमने काम ऑन द ग्राउंड शुरू कर दिया लेकिन तीन चार हफ्ते के बाद हम भी खुद पहुंच गए तो मैंने कहा कि ये जो नीयत है वो साफ रहनी चाहिए अगर मैंने कहा हम बयान करेंगे ये करेंगे भाई ये किस नीयत से आए मैं एक नीयत से आया हूं और एक नीयत से मैं आपको एक चीज बताऊं मैं जब भी कहाँ भी जाता हूं शॉपिंग के लिए नहीं साइट सीइंग के लिए नहीं कुछ भी नहीं जो काम के लिए मैं आया हूं वही काम करके मैं निकल जाता फौरन फौरन पांच मिनट भी ज्यादा नहीं ऐसा ही जब मैं पाकिस्तान आया था उसी नीयत से और मैंने पहले से तय किया था कि हम कुछ नहीं बोलेंगे बाहर निकल के फिर हम बताएंगे कि ये है वो है और असल तो दुनिया को बताना है कि भाई ये एक जरूरत है ये लोग अभी सैलाब में बहुत अफेक्टेड है तो हमको मदद करनी चाहिए वो असल है तो वो तो हो सकता है बाद वरना तो ब... मैं बताता भी नहीं कि भाई मैं गया आया इसलिए कि हम कभी कभी जाते हैं अफ्रीका में बाज मुल्कों में मदद करने कोई जानता नहीं कि हम गए वो जानते हम हैं। जानते हैं। अल्लाह बस लेकिन तो हिस्टोरिक uh, बहुत, बहुत, बहुत। में में। तो मैंने कहा ये हमारे भाई अगर हम नहीं मदद करेंगे तो कौन करे और है बहुत सारे है लेकिन मैंने देखा कि जितना भी हम करें ना वो, वो कम है पाकिस्तान में और वो भी एक में बहुत हैं दिन से, दिन से और नाराज होते हैं जब आप कहते हैं कि नहीं नहीं इन आइंदा भी पाकिस्तान मैंने तय किया है की मैं आऊंगा इस इंटरव्यू को आप तक पहुँचाने में हमारे साथ ताउन किया है अल्फाफा कम्यूनिटी ने अलफाफा कम्यूनिटी फेसबुक का मुतबाद एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो मुसलमानों के लिए बनाया गया है जहाँ पर आप फहाशी और हरियाणी से पाक मवाद देख सकते हैं अल्फाफ़ा कम्यूनिटी को डाउनलोड करने के लिए अपने एप्पल या एप स्टोर में जाएं, अलफाफ़ा कम्यूनिटी लिखें और इस एप को डाउनलोड करें इस ऐप को डाउनलोड करने के बाद आपने यहाँ पर अपना नया अकाउंट बनाना है अकाउंट बनाने के बाद आप इस पर लॉगिन करते हैं और लॉगिन करने के बाद आपको स्क्रीन पर ये मनासर नज़र आते हैं जहाँ पर आप लोगों को ऐड कर सकते हैं पोस्ट देख सकते हैं उनसे चैट कर सकते हैं और इस तरह के बहुत सारे फ़ीचर्स जो फेसबुक और दीगर प्लेटफॉर्म्स पर मौजूद हैं वो सारे फ़ीचर्स अल्फाफा कम्युनिटी पर आपको मिल सकेंगे तो इस ऐप को डाउनलोड करें और इसको इस्तेमाल करें और इस ऐप को आम करें ताकि फेसबुक और जो दूसरे एप्लीकेशंस है जिनमें बेहिई और और बहुत सारी खराफात हैं उनसे बचा जा सके